अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा शहबाज एंड वेलकम टू माय चैनल आशू शब्बी लाइफस्टाइल। आज भी आपके लिए बहुत बेहतरीन टिप लेकर आई हूँ जो है खांसी को दूर करने से मुतल्लिक। तो थोड़ी सी कलवंजी पीस कर 1 चम्मच शहद में मिलाकर खाएं, खांसी ख़त्म हो जाएगी। खांसी बहुत इरिटेट करती है, खासकर रात को सोने नहीं देती, तो ये टिप आजमाइएगा, ज़रूर अफाका होगा। तो मैं मिलूंगी आपको एक और नई वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।